यार इन्हें मैंने सरकाया है यार, रोज पेट्रोल मुक जाता है। आज किसी में भेजदा पेट्रोल मुक जाता है, आज मैं इसमें भेजदा यार। तो बंदा आंडे इसमें भेजदा यार को लगता है कोई टोट टोट के मर पाए क्या गड्डी अपनी गिनने है। यार बंदा आंदा तो पैर देखो उस दे तो आज भी कहने हैं यार, ये तो मैं खबाई पे हम क्या मसला है यार, ये पेट्रोल मुक गया तो बेचना है यार। अच्छा तो गिनने वाली पार्टी है तो दस यार, मैं लाटे पे गया मैं आप गिनना चल चेक कर देख। क्या कर तू परे कर कितने पैसे मांगना है पैसे तो यार मैं 70,000 बहुत ऊंचा बता यार 60,000 करी मुकदी मोटरसाइकिल गिनना क्या यार। मैडम साइकिल है यार, मेरी मजबूरी है। 70,000 रुपये का मजबूरी फाइनल 50,000 गिनना है यार। नहीं यार 50,000 तो सस्ता है। 50,000 रुपये की गड्डी है यार, टोटल लेख सही यार कुछ तू तो कौन यार हिंद का यार 55,000 नहीं यार 65,000 दे चला 55,000 का दे चा यार 55 तो नहीं 65 तो गिनना तो गिन नहीं यार एक मैं हमें जाता हूँ यार उरे हम अच्छा सच दे यार। बंदा मजबूर है 70-80,000 की गड्डी है इस तू मार गिनना 60,000 दे 60,000 गिनना नाला यार दे यार, मेरी मजबूरी है। ना बेटिया नाम ही चलो 60,000 दे यार, तू गिन सही रेडी कर। पैसे तो पूरे 60,000 जा चलो यार गड्डी चेक पेट्रोल कौन है भीड़ के नहीं ठीक ठीक मतलब